बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सर्द और खुश्क मौसम के बाद बारिशों की बड़ी खुशखबरी के साथ हाज़िर हूँ। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ताज़ा तरीन अपडेट के मुताबिक आने वाले मज़ीद 3 से 4 रोज़ के दौरान मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। बालाई इलाकों में इस दौरान मौसम शदीद सर्द रहने का इम्कान। इस्लामाबाद, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और सूबा पंजाब के बाज़ बालाई इलाकों में कोहरा पड़ने के इम्कानात मौजूद। मैदानी इलाके धुंध और फॉग की लपेट में रहेंगे। आने वाले मज़ीद 3 से 4 रोज़ के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहने के बाद बारिशों का एक सिलसिला 14 दिसंबर की शाम रात 15, 16 और 17 दिसंबर के दौरान कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, सूबा पंजाब और बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में बारिशों का सबब बनेगा। इस दौरान पहाड़ों पर बर्फबारी भी मतवक्के। कोयटा, ज़ोब, बारखान, कुल्लात, खुजदार, मूसाखेल, शिरानी, पंजगोर समेत सूबा बलूचिस्तान और दीर, चित्राल, सवात, एबटाबाद, पेशावर, कोहस्तान, डेरा इस्माइल खान, मर्दान, सवाबी समेत सूबा खैबर पख्तूनख्वा में बारिश मतवक्के। इस दौरान बालाई, मगरबी और वस्ती पंजाब के इलाकों अटक, चकवाल, सरगोदा, मियांवाली, लिया, भक्का, डेरा गाजी खान, फैसलाबाद, मलिक, झेलम, गुजरात, हाफिजाबाद समेत पंजाब के भी मुख्तलिफ इलाकों में बारिशें मतवक्के हैं। अपने इलाके के मौसम से बाखबर रहने के लिए शहर का नाम कमेंट करें। अल्लाह हाफिज़।